मैं एक एसी का कंप्लेंट पे आया था। इस एसी का घर के अंदर ही पानी आ रहा है। तो पानी आने का जो कारण है, ये इसका जो पाइप आया हुआ है इंडोर से, इंडोर का पाइप देखिए नीचे में, नीचे आकर के कैसे यू ट्रैप हो गया है। किसी ने शायद यहाँ पे कुछ किया है जिसके कारण से हो गया है। फिर मैंने इसे किसी तरीके से ठीक किया है। ठीक करने के बाद मैं आगे का आपको इसका पाइप दिखा रहा हूँ। अब इसका स्लो बन चुका है। तो अब जब मैं एसी चलाया 15 मिनट, तो घर में कोई एसी का पानी गिरा नहीं है, पूरा पानी बाहर डिस्चार्ज हो रहा है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को। थैंक यू।